सो हेलो गाइस, मैं हूं मयंक और आप देख रहे हो अपना वायम ब्लॉग्स। तो आज हम लोग जाने वाले हैं कुकड़ीखापा, जो सिमरिया से होते हुए पड़ता है। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ। अभी हम लोग पहुंच चुके हैं सिमरिया मंदिर। जैसे कि आप देख सकते हो, सामने हनुमान जी है और मैं आपको बाजू का बैकग्राउंड दिखाऊंगा। इतना अच्छा मौसम है और हम पहुंच चुके हैं। सामने दोस्त लोग हैं और इस साइड इतने सारे पेड़, ग्रीनरी, जिसको देख के बहुत ही मज़ा आता है। अब मैं आपको दिखाऊंगा इसके बाद जो हमने वहाँ पे फ़ोटो क्लिक किए वो सब और कुछ वीडियो क्लिप्स। बने रहिए वाइम ब्लॉग्स के साथ। ये देखो, अब हमारे भाई लोग यहाँ रुके, हम रास्ता भूल से चुके हैं। अब देखते हैं अब क्या होता है हमारे भाइयों के साथ में। ये हमारा भाई मयंक काली लुंगी दिखाते हुए, यहाँ पे तरुण अपना गूगल मैप चलाते हुए फुल स्पीड में। नेटवर्क नहीं वैसा भी मिल रहा है और हम सोच रहे हैं कि क्या करें। और मेरे पास बाल तो है नहीं, फिर भी मैं हिला रहा हूँ बाल। तो अभी हम पहुँच चुके हैं और बहुत ही मेहनत के बाद बस पहुँच ही गए। थोड़ी देर में आपको हमारी नहाते हुए अरे पापा का कॉल आ रहा है। ये जैसा कि आप देख सकते हैं, बस हम पहुँच ही गए हैं। बहुत ही मुश्किलों के बाद। ये यहाँ पर पत्थर वत्थर भी बहुत है। जैसा कि आप देख सकते हैं, हम पहुंच ही गए हैं। ये देखो, ये मेरा भाई कल्लू। उसका वीडियो आप देख सकते हैं। अभी हम जा रहे हैं, अभी हमको थोड़ा संभाल के जाना पड़ेगा, इसलिए हम सोचा कि कैमरा ऑफ करके तब दिखाना पड़ेगा। हम थोड़े आगे से जाके दिखाते। तो आखिरकार हम पहुंच चुके हैं कुकड़ीखापा हिल्स में और ये है हमारा वाटरफॉल और ये हमारे भाई मयंक भाई। जैसे कि आप देख सकते हैं, हमारा वाटरफॉल और ये छिंदवाड़ा में बहुत फेमस जगह है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा मुश्किल होता है आना। जैसा कि हम पहुँच चुके हैं
ये हमारा व्यू है, वहाँ पे कुछ लोग नहाते हुए वहाँ दिखाते भाई। ये देखिए हमारे कुछ दोस्त यहाँ नहाते हुए। और यहाँ पे व्यू ऐसा है। और ये सबसे बेस्ट जगह, ये है यहाँ की सबसे बेस्ट जगह। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे भाई इस तरह ये कुछ यहाँ पे इस प्रकार का नज़ारा waterfall। ज़्यादा आगे नहीं जाना है ये इस साइड पे नज़ारा। हाँ तो हेलो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं हम यहाँ पर पहुँच चुके हो। यहाँ पर बहुत मजे हो रहे हैं हमारे। कहाँ पे कचरा कहाँ है? नहीं है यहाँ, आ जाओ। वीडियो बन रही भाई। चल ले मेरा वीडियो बना। आ रहा हूँ। वीडियो ही बन रहा है भाई। देखना पैर फिसल जाओगे, आराम आराम से जाना।